हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसके लिए आपको करना क्या है। देखिए, आपको है ना सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। ठीक है, फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पी वाला पेज आएगा, इसमें देखिए रिबूट का ये ऑप्शन है, रिबूट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रिबूट करने से। ठीक है? अब दोस्तों, अगला प्रोसेस करना क्या है, देखिए आपको अपने फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा के रखना है। ठीक है ना? और देखिए, अगर आपका मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ अगर किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको ब्लूटूथ को ही बंद रखना है। और ये भी चेक करना है आपका फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर एयरप्लेन मोड चालू है तो इसे भी आपको बंद करके रखना है। ये दोस्तों, मैंने आपको स्टेटस बार की जो 3 सेटिंग बताई है ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को आपको बंद रखना है। इन्हें आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है? अब देखिए दोस्तों, अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी फ़ोन में अपडेट आ जाता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं होता है तो इससे हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए, सबसे पहले आपको मोबाइल फ़ोन का ना इंटरनेट चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर इस तरीके का ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना? अब दोस्तों, अगला प्रोसेस ये करना है, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। होता क्या है कि मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मिट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। ठीक है? देखिए, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को आपको है ना हल्के हाथों से साफ़ करना है, ज़्यादा ताकत या दबाव, प्रेशर नहीं लगाना है स्पीकर में। नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं ना, वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ़ करना है। ठीक है? अब दोस्तों, अगला प्रोसेस आपको करना क्या है, देखिए आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है। अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है? फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट या फिर फैक्ट्री रीसेट, इन दोनों में से एक लिखना है। ठीक है? आपको नीचे ये फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका जो है ना फैक्ट्री रीसेट के इस पेज में सबसे नीचे की साइड ये इरेज़ ऑल डेटा का ऑप्शन टैप करना है। ठीक है? इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद आपको फ़ोन को रीसेट करना है। ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वज़ह से आपकी ये साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। ठीक है? मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी के कारण आपकी ये साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा। ठीक है?